1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 11 12 13 14 15 16। आज हमारे साथ है सोनिया जी। इनको कानों की समस्या थी, कानों में टिनाइटस था दोनों कानों में और भयंकर समस्या थी। ये सो नहीं पाती थी, बैठ नहीं पाती थी, बड़ा इरिटेट रहती थी, कानों की समस्या थी। नमस्कार दोस्तों, मैं एसके पाठक, सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट। पिछले 20 वर्ष से न्यूरोथेरेपी के माध्यम से लोगों की सेवा कर रहा हूं और आज हमारे साथ है सोनिया जी। इनको कानों की समस्या थी, कानों में टिनाइटस था दोनों कानों में और भयंकर समस्या थी। ये सो नहीं पाती थी, बैठ नहीं पाती थी, बड़ा इरिटेट रहती थी, कानों की समस्या थी। इन्होंने हमारे पास 1 साल पहले ट्रीटमेंट लिया। 1 साल पहले ट्रीटमेंट से ये 50 से 60% या 70% ठीक हो गई। कितने परसेंट ठीक हो गई थी आप? 60% तक ठीक। 60% तक ठीक है। और जब से ठीक हुए, जब से अब तक ठीक है, कोई दिक्कत नहीं? इतना ठीक है ना? अभी कानों से मतलब आवाज आती है? कम आती है। कम आती है। अच्छा, हाँ, जो 50-60% ठीक हुई थी 1 साल पहले, वो ठीक है। इनको कोई वापस नहीं आई वो बात। और ये थोड़े दिन अभी दोबारा हमारे पास ट्रीटमेंट्स के लिए आई हैं, जो बाकी रह गई थी वो भी ठीक हो जाएंगी। तो देखेंगे हमने क्या क्या ट्रीटमेंट दिए, किस तरह दिए। सबसे पहले दोनों साइड में, गर्दन के दोनों साइड ऐसे टेलीकॉम पाउडर लगाएं और यहां से हमें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। ये ट्रीटमेंट समय 1-1 मिनट के गैप के बाद 3 बार करना है। ये हम सेरोटोनिन केमिकल्स के लिए देते हैं, जो हमारे ब्रेन में बनता है और जिससे डिप्रेशन, घोर उदासी, कानों की समस्या में 100% रिजल्ट मिलता है। उसके बाद कानों के दोनों साइड ये टेलीकॉम पाउडर लगाएं और यहां से ऐसे रबिंग करें। 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां प्रेशर दें। 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां प्रेशर। 1 2 3 4 5 6 7 8। इस तरह हमें 4 से 5 बार करना है। और फिर आगे की तरफ से भी इसी तरह 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां प्रेशर। 4 5 6 7 8। ये भी हमें 4 से 5 बार करना है। उसके बाद यहां आगे की तरफ जो कान की टिप्स होती है, ये इसको 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां प्रेशर। 1 2 3 4 5 6 7 8 यहां प्रेशर। ये भी हमें 4 से 5 बार करना है। और उसके बाद ऐसे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ाना है हमें 20-20 बार। और 20 बार ऐसे। और 20 बार ऐसे। चारों साइड से हमें ऐसे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ाना है। और फिर ऊपर की तरफ से भी। धीरे धीरे कान को चारों साइड खोलें, ऐसे अंगूठे से बाहर की तरफ प्रेशर दें, फिर ऊपर की तरफ, फिर इधर, फिर नीचे की तरफ, ऐसे चारों साइड खोलना है अच्छे से, प्रॉपर। तीन से 4 बार ये भी। उसके बाद थोड़ा सा हल्का सा ये टिप है कान की, उसको नीचे की तरफ खींचेंगे। हल्का सा ऐसे क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज करेंगे और वैक्यूम बनाएंगे। ऐसे प्रेशर दें, छोड़ दें, प्रेशर दें, छोड़ दें, प्रेशर दें, छोड़ दें।
और ये लास्ट वाला पॉइंट है, ये हम 4 उंगल ऊपर यहाँ ये ऐसे हल्का सा हैमरिंग करें इस जगह पे। और ये लास्ट में ब्रॉडमैन एरिया घिसाई, ये रिलैक्स कर दें इनको, यहां ऐसे 20 बार घिसाई देनी है और 20 बार इधर। ये घिसाई हमें 2 बार करनी है 20-20, और रिलैक्स करें बस। देखा मित्रों, ये 50 से 60% 1 साल पहले ठीक हुई, अभी तक ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हुई टिनाइटस की इनको, तो आप भी इसी तरह ठीक हो सकते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट्स का फायदा ले सकें। धन्यवाद।